हेलो। पेन शुरू हो गया, डॉक्टर के पास जल्दी जाना हो। हाँ, घबराना नहीं, मैंने ट्रेन पकड़ लिया है, मैं जल्दी आ रहा हूँ। चलो यार, फिल्म का टाइम हो रहा है, लेट हो रहा है। चलो तो फिर ट्रेन रोकती है। चलो। रुको भाई, क्या कर रहे हैं भाई? ट्रेन रोक रहे हैं। अरे भाई, मेरी ऑफिस लेट हो जाएगी। मेरा फिल्म लेट हो जाएगा ना। अरे भाई, मेरी नौकरी का सवाल है। मेरा पद्मावती का सवाल है। रुको भाई, नहीं, क्या कर रहे हैं? गाड़ी रुक गई। बच्चा लोग फिर गाड़ी रोक दिया क्या? अरे हम भी तो परेशान हैं, क्या करें? हाँ चलो, गाड़ी रुक गई। चलो चलो। ट्रेन पुलिंग हो गया है यहाँ साहब, प्रेशर डाउन हो रहा है। आंटी जी थोड़ा बैठने दीजिएगा। भैया उनका तबीयत खराब है। तबीयत खराब है तो हम क्या करें? हम नहीं बैठेंगे, हटाइए इनको। अरे इनका बहुत सीरियस हालत है। सीरियस हालत है तो हम क्या करें? तो प्लीज बाबू आगे चले जाओ। आगे नहीं है, जगह ही नहीं है कहीं, तो आप लेटा करके जाइएगा इनको। एम्बुलेंस लेकर के जाइए। अरे भैया, एम्बुलेंस से कैसे ले जाएंगे? रोड तो जाम पड़ा हुआ है, इसीलिए तो ट्रेन से ले जा रहे हैं। क्या यार, कल तो मैंने अपने घर के सामने ट्रेन को बैकअप की, आज तू अपनी जीएफ के पास कर। बस ये छोटी सी बात, छोटी ये तो सी डेली बात का तो मेरा सारी काम है यार। देख, देख, आने वाला जो स्टेशन से पहले ही मेरा गर्लफ्रेंड का घर है, कॉल तो करता हूँ तुम्हारे सामने। आज देख, मैं बैकअप करके साथ में सेल्फी लेके दिखाऊंगा। चल देख लेते, चल देख, आ जा यार, बैकअप करते हैं। चल रुक यार। तू बैठा गया ना, चल मैं तुम्हें सेल्फी भी लेके दिखाता हूँ, आजा। रोशन बोल रहे हो? हाँ सर बोलिए। क्या हुआ? मेरा इंटरव्यू टाइम तो गया। सर मैं क्या करूँ सर, यहाँ पर बार बार सर चेन पुलिंग हो रहा है। इसी वजह से भारतीय रेल का बुरा हालत है। का रोज का हो गया है, रोज परेशान ये लोग करते हैं और भुगतना हम लोगों को पड़ता है। प्लीज सर, मैं आधे घंटे में पहुँच जाऊँगा सर। जरूरत नहीं, मत आ, फोन रख। चल यार, पूरा मस्ती करना है, गर्मी बहुत है यार। चल। अरे यार सागर तू, अरे यार तू तो आज बड़ा जेंटलमैन लग रहा है यार। यार प्लीज यार, आज मेरा फाइनल इंटरव्यू यार। इंटरव्यू कुछ नहीं भाई, गर्मी बहुत है यार। भूल गया वो दिन अपने जीएफ के पास चेन पुलिंग किया करता था और सेल्फी भी लिया करता था। चल भाई चल। आज देख, मैं बैकअप करके साथ में सेल्फी लेके दिखाऊंगा। ये सब मेरा ही कराया हुआ था, आज मुझे ही भुगतना पड़ रहा है। देख रहे हैं आप लोग इस लोगों का खेल। कोई अपने गर्लफ्रेंड से बात करने के लिए चेन पुलिंग कर देता है। ये लड़की है, लेकिन इसको फिल्म देखना है तो ये चेन पुलिंग कर देती है। ये लड़के लोग ऐसे मनमानी पे उतर गए हैं, जहां दिल करता वहीं चेन पुलिंग कर देते हैं। अभी ये लड़के लोगों को देखिए, अभी ये चेन पुलिंग करती है। आज भी ट्रेन ये 2 घंटे लेट हो गई। मैं पूछना चाहता हूँ आपसे, आप सबों से मैं पूछना चाहता हूँ कि ये कसूर किसका है? इस रेल का है या इनके खेल का है? इनके खेल का।